दोस्तों, मेरे पापा रात में सोते नहीं, वो डीजे बन जाते हैं। इतनी जोर की खर्राटे लेते हैं, लगता है घर में फ्रिज, मोटर, ट्रैक्टर और हवाई जहाज एक साथ चालू हो गए। एक बार मेरी मम्मी बोली, इनके खर्राटे इतने भारी हैं, मैं तो सपने में भी जग जाती हूँ। मैं बोला, मम्मी, पापा को ब्लूटूथ स्पीकर मत समझो, बंद नहीं होंगे। और मजेदार बात ये है, जब मम्मी उन्हें उठाती हैं, पापा बोलते हैं, मैं तो सो ही नहीं रहा था। मतलब खुद स्नोरिंग करते हैं और फिर डिनाई भी करते हैं, जैसे पॉलिटिशियंस। एक दिन मैं मजाक में पापा के पास माइक ले गया और बोला, हेलो हेलो, टेस्टिंग 1 2 3, बैस फुल है। दोस्तों, जब आपके पापा स्नोर करे, बस इतना समझ लो, घर में एसी हो ना हो, बैस सिस्टम जरूर है।